हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ लव वाली शायरी। तो चलो शायरी स्टार्ट करते हैं। तेरा नाम ही क्यों ये दिल रटता है, तेरा नाम ही क्यों ये दिल रटता है, क्यों ये दिल सिर्फ तुझ पे ही मरता है, क्यों ये दिल सिर्फ तुझ पे ही मरता है। ना जाने कितना नशा है तेरे इश्क में, ना जाने कितना नशा है तेरे इश्क में। अब तो तेरी याद में ही ये दिन कटता है, अब तो तेरी याद में ही ये दिन कटता है। अगर मेरा शायरी आपको अच्छा लगा हो ना तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है मेरा भाई। क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारी हौसला बढ़ाती है।